أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين قاتم النبيين شفيع المذنبين النبي المؤيد ورسول المسدد مولانا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين من يومنا هذا إلى يوم الدين لعنة الله على أعدائه الأجمعين آمين يا رب العالمين قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير حاضرین محفل السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ابھی جس آیت کریمہ کی تلاوت کا میں نے شرف حاصل کیا ہے وہ قرآن کریم کی سورہ الحجرات کی آیت نمبر 13 کہ جس کے زیر روشنی پہلی محرم سے ہماری گفتگو جاری ہے پروردگار عالم اس آئے کریمہ کے ذریعے سے اس حقیقت کو واضح کر رہا ہے ارشاد باری تعالیٰ ہو رہا ہے کہ اے انسان ہم نے تمہیں ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیا اور تمہیں قبیلے اور شاخیں قرار دی تاکہ تم ایک دوسرے کو پہچان سکو بے شک تم میں سے سب سے معتبر خدا کی نظر میں وہ ہے کہ جو سب سے زیادہ متقی ہے پرہیزگار ہے کہ خدا علیم و خبیر ہے اس آئے کریمہ پر اگر ہم روشنی ڈالیں تدبر کریں تو ہمیں چند باتوں کا احساس ہوتا ہے سب سے پہلے تو یہ کہ خداوند عالم نے یہ اعلان کر دیا ہے کہ اگر دنیا آگے بڑھی ہے انسانیت آگے بڑھی ہے تو ایک مرد اور ایک عورت کے ذریعے سے یعنی معاشرے کی اگر تشکیل ہوئی ہے تو اس میں مرد اور عورت برابر ہیں عورت معاشرے کا نفس حصہ ہے اور پھر پروردگار عالم یہ بھی کہہ رہا ہے کہ خداوند کریم کے نظر میں سب سے زیادہ معتبر وہ ہے کہ جو سب سے زیادہ پرہیزگار ہے دین اسلام ایک ایسا فطری مذہب ہے یعنی انسان کے فطرت کے تابع مذہب ہے کہ جہاں خداوند کریم نے اگر ہم پر احکام کو نافذ کیا ہے تو ہماری فطرت کے بنا پر ہماری خلقت کی جو فطرت ہے اس کے تابع یہ دین ہے انسان کی یہ فطرت ہے کہ معاشری اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو مرد اور عورت مل کر کئی ایسے مرحلوں کو طے کرتے ہیں مسائل کو طے کرتے ہیں کہ جہاں انہیں مل جل کر ایک دوسرے کے ساتھ کام کرنا پڑتا ہے وہ کنبے کو چلاتے ہیں تو ساتھ مل کر اب یہاں عورت کا ایک اہم رول یا کردار معاشرے کی تشکیل میں ہوتا ہے اور پروردگار عالم نے سماجی اعتبار سے عورت کے حقوق کو پست نہیں کیا بلکہ عورت سماج کا نفس ہے جز ہے اور دین اسلام نے کبھی بھی عورت کو اس کے حقوق سے محروم نہیں کیا ہے پروردگار عالم نے ایک نظام بنایا ہے کہ جہاں
उसने औरत को बाहिजाब रहकर हिजाब के दायरे में तमाम समाजी कामों में हिस्सा लेने की उसे इजाज़त दी है। बाज़ लोग ये इल्ज़ाम लगाते हैं कि दीन इस्लाम में औरत के हुकूक़ को पस्त कर दिया है। दीन इस्लाम में कोई हकीकत औरत की नहीं है, मगर हकीकत यह है, सच्चाई यह है कि दीन इस्लाम वो मज़हब है, वो खुदाई निज़ाम है कि जिसने औरत के ज़ाती अखलाकियत को आश्कार किया है, औरत के इंडिविजुअलिटी को आश्कार किया गया है, औरत की ज़ाती शख्सियत को खुदावंद आलम ने लोगों के सामने पेश किया कि खुद औरत एक ऐसी मखलूक है कि जिसके अपनी सोच है। औरत के साथ परवरदिगार आलम ने इतनी मेहरबानी की है, खुदा अपने हर मखलूक पर मेहरबान है, खुदा ने औरतों पर इतनी मेहरबानी की है कि जहाँ अहकाम शरई की बात आ गई तो खुदावंद आलम ने औरतों के लिए ऐसे हुकूक बनाए कि उसे भी समाजी हिस्सा करार दिया। बाज़ लोग ये इंतहाई पसंद सोच रखते हैं कि औरतों को या तो घर की चार दीवारों में क़ैद कर दिया जाता है इस इरादे से कि औरतों का बस ये काम है कि वो खानादारी करें। ख़ुद औरतें भी अपने आप को बाज़ औक़ात घर की चार दीवारी में क़ैद कर लेती हैं कि उन्हें खानादारी अदा करनी है, बच्चों की देखभाल करनी है, शौहरदारी करनी है, ज़िम्मेदारियां हैं, और बाज़ इस अहम ज़िम्मेदारी को तर्क करके समाजी ज़िम्मेदारियां उठाने की कोशिश करते हैं। ये दोनों ही इंतहा पसंदी की सोच है, यानी दोनों ही एक्सट्रीमिज्म है, जबकि इस्लाम एक ऐसा प्रैक्टिकल मज़हब है, एक ऐसा निज़ाम है खुदावंद आलम है कि जिसमें परवरदिगार आलम ने हर मौजू में बैलेंस किया है। दीन इस्लाम ने औरत को ये हक़ दिया है कि वो अपने हिजाब के दायरे में रखकर अपनी समाजी जिम्मेदारियों को भी निभाए, बैलेंस करें, मगर ख्याल रहे कि उसकी सबसे अहम जिम्मेदारी उसकी खानादारी है, वरना इस्लाम ने उसे पूरी छूट दी है कि वो अपने सोशल लाइफ को भरपूर एतबार से ज़िंदगी में गुजारे। देखिए, तारीख कई वाक़यात से इस बात की शहादत देती है, गवाही देती है। पहली समाजी तहरीक, या यूँ कहूँ कि सियासी तहरीक दीन इस्लाम की हिजरत है। सबसे पहले हिजरत हबशा को की गई थी, यानी मक्के से मुसलमान हबशा को गए थे, ये इस्लाम की पहली हिजरत, और दूसरी हिजरत मदीना मुनव्वरा को। और तारीख इस्लाम इस बात की गवाही देती है कि जहां मर्दों ने हिजरत की थी वहां औरतों ने भी हिजरत की। हिजरत के मुतालिक परवरदिगार ने कई आयतें कुरान करीम में नाजिल की, और क़ुरबान जाएँ हमारी जानें हमारे खालिक पर कि यहाँ कुरान करीम में परवरदिगार आलम ने औरत के हिजरत का भी जिक्र करके उसे समाज में इज्जत और वक़ार बख्शा है। खुदावंद करीम अपने कुरान में कह रहा है, सूरह मुमतहाना में परवरदिगार आलम का इरशाद हो रहा है 10वीं आयत में कि ए ईमान वालों, अगर तुम्हारे पास कोई औरत हिजरत करके आए, मोमिना हिजरत करके आए, तुम पहले उसका इम्तहान लो कि खुदा उनके ईमान को बेहतर जानता है, और अगर तुम उसे मोमिना पाओ तो खबरदार कुफार के हवाले न करना। यानी औरतों की हिजरत की बाकायदगी से खुदावंद आलम ने जिक्र कुरान करीम में करके बता दिया कि औरत की अपनी इनफरादी शख्सियत भी है, उसका अपना इनफरादी इरादा भी है। यानी बाज़ औक़ात ज़माने हिजरत में ऐसी भी औरतें थीं कि जो अपने अहले खाना की मुखालिफत करके दीन पर साबित कदम रही, और उन्होंने हिजरत इनफरादी शख्सियत के एतबार से की थी। जिस ज़माने में औरत की कोई हकीकत नहीं थी, उसका कोई ईमान मायने नहीं रखता था, उसके अकीदे का इजहार ममनू था, यानी उसके वली का जो अकीदा और ईमान और मज़हब होता था उसे औरत को अपनाना पड़ता था, दीन इस्लाम ने औरत को ये हक़ दिया
कि वो इनफरादी तौर पर साहिब ईमान भी हो और अपने ईमान को बचाने के लिए अगर वो हिजरत भी कर रही हो तो रसूल अल्लाह को हुक्म हुआ है कि पहले उस औरत के ईमान को जांचा जाए और अगर वो साहिब ईमान हो तो उसे कुफार को ना लौटा जाए। ये वो वक्त है कि जहाँ साहिब इल्म का मजमा है, मुझे तफसीलात में नहीं जाना, बस हल्का सा खाका खींचती हुई चलूँ कि जहाँ सुलह हुदैबिया हुई, सुलह हुदैबिया के तमाम शरायतों में एक शर्त ये थी कि अगर मक्के से कोई मुसलमान मदीने को चला जाता है पनाह लेने के लिए तो मुसलमान मदीने वाले उस इंसान को यानी उस मुसलमान को मोमिन को मक्के वालों के हवाले कर देंगे। अब यहाँ जब बात तय हो गई कि अगर कोई हिजरत भी कर रहा हो तो मक्के वाले ये चाहते हैं कि मदीने वाले उन्हें उसके पास लौटा दें, जनाब कुलसूम बिनत अखबा ने हिजरत भी की है और परवरदिगार ने आयत भी दे दी कि अगर कोई औरत हिजरत करके आ रही है और अगर वो अपने ईमान पर साबित कदम है तो उसे ना लौटाना। सुभान अल्लाह। देखिए दूसरी समाजी जिम्मेदारी जो परवरदिगार आलम ने मर्दों और औरतों को दोनों को दी थी वो थी बैयत, यानी इस बात का इकरार कि खुदा वाहिद है, शिर्क ना करेंगे, और रसूल अल्लाह की रसालत का एतबार। इकरार सबसे पहली इस्लाम की बैयत की, जिसे बैयतुन्निसा कहा जाता है, यह उस वक्त हुई कि हज का ज़माना है। हज के ज़माने में रसूल अल्लाह ने 12 मदीने वालों से मुलाकात भी की है जिन्होंने दीन हक को तस्लीम भी किया है, रसूल अल्लाह के हाथ पर बैयत भी की है, जिस बैयत को बैयतुन्निसा कहा गया या बैयतुल्उक़बा कहा गया, यानी उक़बा के मकाम पर बैयत हुई है। मगर दर हकीकत इस 12 लोगों में कोई औरत नहीं थी, अगरचे बैयत का नाम मशहूर बैयतुन्निसा से हुआ। ये इसलिए क्योंकि इस बैयत में जिहाद का हुक्म और जिहाद की रजामंदी की बैयत नहीं थी। ये 12 मुसलमानों ने जो अभी अभी मुसलमान बने थे, मदीने वालों ने रसूल अल्लाह के हाथ पर ये अहद लिया था कि वो शिर्क ना करेंगे, हर नेकी में आपका साथ देंगे, चोरी ना करेंगे, जिना ना करेंगे। बस एक साल गुजर गया, दूसरा साल आ गया तो फिर दूसरी बैयत उक़बा, जिसे बैयत उक़बा सानी कहा जाता है या दुअम कहा जाता है, ये ऐसी बैयत थी कि जिसमें 37 मदीने वाले मौजूद थे और तारीख लिखती है कि इसमें 2 औरतें भी मौजूद थीं। अब इस बार की बैयत थोड़ी सी कठिन थी, का यहाँ पर रसूल अल्लाह के हाथ पे लोगों ने बैयत की है और इस बात का इकरार किया है कि ना तो वो शिर्क करेंगे, रसूल अल्लाह पर ईमान रखेंगे, आपको रसूल जानेंगे, अल्लाह का पैगंबर जानेंगे, वो चोरी ना करेंगे, अपनी औलाद को कत्ल ना करेंगे, और फिर साथ साथ ये कि रसूल अल्लाह की हिमायत करेंगे अपने माल और ज़र के साथ और जान के साथ, दुश्मन की दिफा दुश्मन से रसूल अल्लाह को बचाएंगे, रसूल अल्लाह की हिमायत करेंगे, अपनी जान की कुर्बानी और अपनी माल की कुर्बानी देंगे, और इस बैयत में 2 औरतें शामिल हैं। देखिए तारीख़ इस्लाम इस बात की गवाही भी दे रही है कि जहां इस्लाम में जंगें लड़ी गई और मर्दों पर जिहाद वाजिब है, वहां औरतों ने भी जाकर मुजाहिदों की मदद की। किस अंदाज में, का किसी औरत ने और मर्दों को पानी पिलाया, किसी ने उनकी खिदमत की, किसी ने तिमादारी की, किसी ने मरहम पट्टी की, यानी बाकायदा मर्दों के जंगों में जिहाद में औरतों ने उन्हें संभाला और उनका साथ दिया। भले ही तलवार से जंग ना लड़ी मगर उनके साथ साथ उनकी मददगार बनकर रही, बाज ने खाना पकवाया, कई काम औरतों ने उस जंग के दौरान किए, अपनी जान की परवाह न की और दीन इस्लाम की नुसरत की। हत्ता की तारीख़ में एक किरदार वो कि जिसका नाम उम्मे सलीम है, उम्मे सलीम वो है कि जो जंग में मुजाहिदों को और बीमारों को ज़ख्मियों को पानी पिलाया करती थी, और जंग हुनैन ऐसी जंग है कि जहां बड़े बड़े सहाबी रसूल अल्लाह के सामने से भाग गए थे अपनी जानों को बचाकर। उस वक्त तारीख लिखती है कि उम्मे सलीम इस्तकामत के साथ खड़ी हुई,
पानी पिला भी रही थी, एक खंजर को उठाया रसूल अल्लाह के सामने खड़ी हो गई, कहा या रसूल अल्लाह अगर कोई कुफार हमला करेगा तो मैं आपकी दिफा करूंगी। तो रसूल अल्लाह ने मुस्कुरा कर कहा कि मेरे लिए खुदा काफ़ी है। उनके हक में दुआ की, अगरचे उन्होंने खंजर ना चलाया मगर अपने ईमान और अकीदे का इजहार किया, नीयत का इजहार किया। तारीख कायनात में शहजादी कौनैन जो तमाम औरतों की उस्वा हैं, आलमीन की औरतों की रहबर हैं, बीबी का ये तर्ज ज़िंदगी था कि जब भी आपके बाबा जंग पर जाते थे तो बाज़ औक़ात आप उनकी मदद किया करती थी, मौलाए कायनात की मरहम पट्टी किया करती थी। हत्ता की तारीख लिखती है कि वो वक्त की जंग अहद में रसूल अल्लाह का सर ज़ख्मी हो गया और आपके सर से खून रुकने का नाम नहीं ले रहा था, तो बीबी उस मकाम पर, उस मौके पर रसूल अल्लाह की हिमायत के लिए पहुंची है और एक थैले को उठाकर जलाया गया और राख को उठाकर रसूल अल्लाह के ज़ख्मों पर डाला गया। बीबी ने यह तदबीर की कि उस राख को उठाया, थैले को जलाया, राख को उठाया, रसूल अल्लाह के ज़ख्मों पर डाला गया तो रसूल अल्लाह के सर से खून थम गया। ये तारीख़ी वाक़या है, यानी बात वाज़े हो गई कि परवरदिगार आलम ने औरतों को समाजी एतबार से ज़िम्मेदारियाँ दी हैं, अगर हिजाब के दायरे में रहकर उन्हें इन ज़िम्मेदारियों को पूरा करना है। अब दूसरी तरफ आइए कि और एक बैत का ज़िक्र कि जहाँ फ़तेह मक्का के बाद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़ा के पहाड़ पर खड़े हुए हैं और बैयत ले रहे हैं, यहाँ मर्दों ने बैयत कर ली है, तो परवरदिगार आलम की आयत नाजिल हुई इसी सूरह ममतहाना में कि परवरदिगार बारहवीं आयत में कहता है कि ऐ पैगंबर, अगर मोमिन औरतें आपके पास इस अम्र पर बैयत करें कि वो खुदा के साथ किसी को शरीक न करेगी, आपकी नेकियों में खलल न डालेगी, अपनी औलाद को न मारेगी, जिना न करेगी, चोरी न करेगी, बोहतान न डालेगी, तो आप इनसे बैयत ले लें, इनके हक़ में मग़फ़िरत की तलब करें कि खुदा बहुत ज़्यादा मेहरबान और बख्शने वाला है। सुभान अल्लाह, यानी परवरदिगार आलम ने अपने नबी को ताकीद की है कि ऐ पैगंबर ख्याल रहे कि जब औरतें भी बैयत के लिए आएँ तो उनसे बैयत ले लें। देखिए तारीख़ इंसानियत में ये एक ऐसे वाक़यात हैं कि जो इस बात को इजहार कर रहे हैं कि दीन इस्लाम ने औरत का कितना बड़ा रुतबा रखा है, उसकी इनफरादी शख्सियत क्या है। आज जो मग़रिब के गैर लोग ये तंज देते हैं कि दीन इस्लाम ने औरत की कोई हकीकत नहीं समझी है, दीन इस्लाम ने औरतों के हकूक़ को पस्त कर दिया है उनके लिए कि वो जिनकी तारीख महज 100 साल की है कि 19th सेंचुरी के पहले मग़रिब की औरतों को इतना भी हक़ ना था कि वो वोट कर सके, वोटिंग राइट उनके पास नहीं था। ये तो आज इन्हराफी इनकी इन्हराफी सोच है कि जो हर मज़हब को टुकरा रही है, जिसने बरहनगी को अपना चोला बनाया हुआ है, बरहनगी पर फ़ख्र करते हैं, इनका कोई मज़हब नहीं, इनका कोई ईमान नहीं, ये वुमेन रेवोल्यूशन के नाम पर, वुमेन फ्रीडम के नाम पर सिर्फ़ और सिर्फ फहाशत दुनिया में फैला रहे हैं, बेहयाई फैला रहे हैं और नस्लें बर्बाद हो रही हैं। बिलखुसूस हर औरत की ये ज़िम्मेदारी है कि हम अपनी औलाद को, अपने बच्चों को इन चीज़ों से महफूज रखें। हमें चाहिए कि बाकायदा हम अपने बच्चों को ट्रेन करें कि हमारे बच्चे इस इन्हराफी सोच से मुतासर ना हों। हमें चाहिए कि हम अपने बच्चों को आगाह करें, उन्हें इल्म दें, दीनी तालीम दें, हम अपने हिस्ट्री को ना भूलें, अपनी तारीख को ना भूलें। बाज़ औक़ात होता यह है कि हम कल्चर्स में इतने ज़्यादा फंस जाते हैं, रसूमात में और गैर के कल्चर्स में इतना हम फंस कर रह गए कि अपने हक़ को, वो हक़ जो खुदा ने हमको दिए हैं, हमने उससे भुला दिया है। और जिससे हो ये रहा है कि हमारे बच्चे, हमारी नौजवान बच्चियां खुद दीन इस्लाम पर सवाल उठा रही हैं, उन्हें इस बात का एहसास हो रहा है कि मग़रिब के लोग उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा हक़ दे रहे हैं और दीन इस्लाम नौज़ुबिल्ला
उनके हक को पस्त कर रहा है। इसमें गलती दर हकीकत हमारी है कि हमने सही दीन अपने बच्चों को नहीं दिया, हमने हकीकी इस्लाम को न खुद अपनाया है न तो अपने बच्चों की जानिब हमने सही तालीम दी है। बस इस फर्श अज़ा से ये दुआ कि परवरदिगार हमारी तौफीकात में इजाफा फरमा। मुख्तसर ये कि दीन इस्लाम ने ज़िंदगी के हर पहलू में औरतों के हुकूक को आश्कार किया है। वो ज़माना कि जहाँ औरत की कोई अहमियत नहीं थी, कोई इज्जत नहीं थी, उसकी इनफरादी कोई सोच नहीं थी, दीन इस्लाम ने उसे मानवी एतबार से बराबरी का रुतबा दिया है। हर दौर में परवरदिगार आलम ने औरत को वक़ार बख्शा है और बिलखुसूस तारीख लिखती है कि शहजादी कौनैन उस शख्सियत का नाम है कि जिन्होंने हक को बयान करने के लिए इस तरह से कदम उठाए कि बीबी ने बाकायदा समाजी अपनी जिम्मेदारियों को पूरा किया। देखिए रसूल अल्लाह का ज़माना है, यहाँ रसूल अल्लाह ने ऐलान नबूवत भी कर दिया है, बीबी की कमसनी का आलम है, मगर शहजादी कौनैन का ये तर्ज ज़िंदगी मिलता है हमें कि शहजादी ने मुहाफिज़े रिसालत का रुतबा पाया, लखब पाया, उम्मे अबीहा का लखब पाया। ये इसलिए कि शहजादी ने हमें अपनी समाजी जिम्मेदारियों को सिखा दिया। यानी वो ज़माना कि जहाँ रसूल अल्लाह पर मुसीबतों का अंबार टूट गया था, बड़े बड़े पहलवानों में ये हिम्मत नहीं थी कि रसूल अल्लाह की दिफा कर सकें, शहजादी का सिन भले ही छोटा सा है। वो ज़माना कि जहाँ औरत की कोई हकीकत नहीं, कि जहाँ बेटी की पैदाइश पर बाप सोग मनाया करते हैं, शहजादी कौनैन रिसालत की दिफा कर रही हैं। कई मौक़िफ़ ऐसे मिलते हैं कि जहाँ रसूल अल्लाह को पत्थरों से इस तरह मारा गया कि रसूल अल्लाह अपने खून में खुद डूब गए, रसूल अल्लाह खून में नहा रहे हैं, मगर शहजादी ने बढ़कर रसूल अल्लाह की मरहम पट्टी भी की है, बग़ैर घबराए। ऐसे कई मौक़िफ़ पर शहजादी ने रसूल अल्लाह की दिफा की है। अल्हम्दुलिल्लाह साहिब इल्म का मजमा, मुझे तफसील में नहीं जाना, बस ये एक छोटा सा वाक़या मुख्तसर से अंदाज में। फिर रब्त मसायब की जानिब कि शहजादी वो है कि एक वो वक्त भी था कि जब मलऊनों ने खाने काबा में मस्जिदुल हराम में रसूल अल्लाह जब नमाज़ पढ़ रहे थे तो उस वक्त ऊंट की ओछड़ी से आपके साथ बेअदबी की, किसी में ये हिम्मत नहीं थी कि रसूल अल्लाह की जाकर दिफा करे। बाज़ लोगों ने सोचा कि यह हमारी जिम्मेदारी नहीं, बाज़ डर कर बैठ गए। तारीख लिखती है कि उस वक्त मौला मक्के में मौजूद नहीं थे, शहजादी की छोटी सी उम्र है, शहजादी मुहाफिज़े रिसालत हैं, छोटी सी उम्र में शहजादी अकेले मस्जिद में दाखिल भी हुई हैं, अपने बाबा के सर से ऊंट की ओछड़ी को निकाला भी है, बाबा को साफ भी किया है और बाबा को संभाल कर घर लेकर गई हैं। सुभान अल्लाह, यानी शहजादी ने अपने अमल से बता दिया कि औरत कमज़ोर नहीं है, औरत की समाजी जिम्मेदारियां हैं। वो शहजादी की जो उस्वा है हमारे लिए, जो बेहतरीन माँ है, बेहतरीन जौजा है, बेहतरीन बेटी है, उन्होंने बता दिया कि औरत की समाजी जिम्मेदारी क्या है। आज़ादान सैयदुश्शहदा, अगर क़ुरबानी का हमें जज्बा सीखना है, अपनी ज़िम्मेदारी का हमें एहसास करना है, हक़ बयानी का हमें अगर दर्स लेना है, तो ज़रा करबला की माओं की जानिब एक नज़र कीजिए कि ये करबला की माएँ ऐसी हैं कि जिन्होंने अपने नज़रों के सामने अपने औलाद को कटते हुए ज़िबह होते हुए देखा है। कोई आसान बात नहीं है कि माँ अपने गोदी के पले को ज़िबह होते हुए देखे। रोज़े आशूरा जहाँ माएँ क़ुरबानी के लिए आमादा हैं, तमाम औरतें मासूम से रिश्तेदारी नहीं रखती थीं। इनमें चंद ऐसी भी औरतें थीं कि जिन्होंने अभी अभी इमाम के सामने बैयत का इकरार किया है, अभी अभी दीन इस्लाम को कबूल किया है, इमाम की बैयत की है।
گفتگو کو آگے بڑھانے سے پہلے دو جملے بیعت کے حوالے سے کہ ہم نے دیکھا کہ دین اسلام میں عورت کی بیعت کا مطالبہ بھی کیا ہے مگر بیعت کا انداز مختلف ہے۔ دیکھیے جب مرد سے بیعت طلب کی جاتی ہے تو دستور اور رواج یہ ہے کہ مرد معصوم کے ہاتھوں کا بوسہ لے۔ خود آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں کہ جب آپ نے بیعت طلب کی تھی تو دستور اور رواج یہ تھا کہ مرد آپ کے ہاتھوں کا بوسہ لیتے تھے، اپنے ہاتھ کو آپ کے ہاتھ پر رکھتے تھے اور عہد لیتے تھے۔ عورتوں سے بیعت کا انداز مختلف تھا۔ دیکھیے دین اسلام نے عورت کو باوقار اور باحجاب رہ کر کتنے حقوق سے نوازا ہے۔ مختصر یہ کہ دل چاہتا ہے کہ آج ایک ماں کا ذکر کروں کہ جسے صبح سے انتظار ہے کہ کب اس کا بچہ جام شہادت پیے گا۔ عزادارن سید الشہداء، یہ کون ماں ہے؟ یہ قاسم کی ماں ہے، حسن کی بیوہ ہیں کہ جس کا کوئی یاور و مددگار نہیں ہے سوائے ایک قاسم کے۔ چھوٹا سا بچہ عبداللہ بھی ہے جو شہید ہو گیا، قاسم ہے کہ جو جام شہادت پینے کے لیے تیار ہیں۔ اللہ اکبر۔ وہ وقت بھی آیا کہ جب ام فروہ نے اپنے لال کو طلب کیا، ام فروہ نے اپنے بیٹے سے ایک عجیب سوال کیا۔ عزاداروں دل تھام کر سننا کہ ایک ماں نے اپنے بیٹے سے کیا مانگا۔ ام فروہ سوال کرتی ہے کہ بیٹا قاسم، تو نے ابھی تک جام شہادت کو نوش کیوں نہ کیا؟ بیٹا خبردار، میں غیر سیدانی ہوں، کہیں ایسا نہ ہو کہ روز قیامت ماں فاطمہ کے سامنے میں شرمندہ ہو جاؤں۔ بیٹے نے نظر جھکائی، کہا اماں صبح سے کئی مرتبہ چچا سے اذن وغا مانگ چکا ہوں مگر امو مجھے جنگ کی اجازت نہیں دیتے۔ بی بی ام فروہ کو مولا حسن کی وہ وصیت یاد آ گئی کہ جب مولا حسن اس دنیا سے جا رہے تھے، ایک تعویذ قاسم کے بازو پر باندھا تھا اور وصیت تھی کہ جب سب سے بڑی مشکل آ جائے تو اس تعویذ کو کھول دینا۔ ام فروہ کہتی ہے کہ اے میرے لال، اس سے بڑی مصیبت کا مرحلہ کیا ہوگا کہ زہرا کا لال نرغہ آدھا میں گھرا ہوا ہے اور ان کی مدد کے لیے تم نہ جاؤ۔ وہ وقت بھی آیا کہ جب تعویذ کو کھولا گیا، تعویذ میں ایک خط تھا جو ایک بھائی نے اپنے بھائی کے نام لکھا تھا۔ آقا حسن نے اپنی وصیت مولا حسین کے نام لکھی، کہا اے میرے حسین بھائی، جب تم نرغہ آدھا میں گھر جاؤ گے تو کربلا میں قاسم کو میری جانب سے تم پر قربان کر دینا۔ مولا قاسم نے جب یہ خط دیکھا، اپنے آنکھوں سے لگایا، اس کو بوسہ دیا، گویا قاسم کو جاودانہ زندگی عطا ہو گئی ہو۔ دوڑتے ہوئے امو کے قریب گئے، اس خط کو حوالے کیا۔ مولا حسین نے خط کو سب سے پہلا بوسہ دیا، خط کو پڑھا، زار و خطار گریا کیا، قاسم کو اپنے ہاتھوں سے تیار کیا۔ عزاداروں، یہ وہ قاسم ہے کہ جسے حسین نے باد حسن بڑے نزاکتوں سے پالا تھا۔ کوئی مولا حسین سے پوچھے کہ قاسم کو رخصت کرنا کیا ہے، مولا عباس اور مولا حسین نے جناب قاسم کو رخصت کیا ہے۔ یہاں قاسم گھوڑے پر بیٹھے ہیں، اتنی چھوٹی عمر ہے کہ ابھی پیر گھوڑے کی زین تک نہیں لگ رہے ہیں۔ قاسم گھوڑے پر سوار ہوئے ہیں، یہاں میدان وغا میں گئے، شجاعت حیدری اس طرح دکھائی کہ علمان کا شور برپا ہوا، ارزخ ملعون کو فنار کیا، اس کے بیٹے فنار ہوئے۔ وہ وقت بھی آیا کہ جب ملعون نے کہا کہ یہ حیدر کرار کا پوتا ہے، اسے ایک ایک کر کے نہ لڑنا بلکہ چاروں جانب سے اسے گھیر لینا۔ بس پھر کیا تھا، کہیں سے تیر برسے، کہیں سے تلواریں برسی۔ وہ وقت بھی آیا کہ ایک گرز مولا قاسم کے پشت پر لگا، آپ کی ریڑھ کی ہڈی زخمی ہو گئی۔ اب قاسم گھوڑے پر سنبھل نہ سکے، گھوڑے سے زمین پر آ گئے، کہا السلام علیکم یا ابا
सी आवाज का सुनना था। यहाँ घोड़े पर मौला हुसैन सवार हुए, दूसरे घोड़े पर मौला अब्बास सवार हुए। मौला हुसैन और अब्बास दौड़े हैं, भतीजे को संभालना चाहते हैं। यहाँ दुश्मनों ने जब एक साथ आखा हुसैन मौला मौला अब्बास को आते हुए देखा, दुश्मनों के फौज में भगदड़ मची। कासिम घोड़े से गिरे हुए हैं, कासिम अपने बदन को हरकत नहीं दे पा रहे। जिंदगी में कासिम का बदन घोड़ों की टापों से पामाल। इधर के घोड़े उधर, उधर के घोड़े इधर। आज़ादारों तारीख लिखती है कि जब मौला हुसैन कासिम तक पहुंचे, कासिम का लाशा नजर न आया। मौला हुसैन ने आवाज दी, कहा बेटा कासिम कहाँ हो? कासिम चुप है। दूसरी मर्तबा आवाज दी, कहा बेटा चचा को आवाज दो। जवाब ना आया। मौला ने आस्तीन को उल्टा, एक टीले पर खड़े हो गए। कहा बेटा कासिम, तुझे वक्त का इमाम आवाज दे रहा है, बस ये सुनना था। कासिम के बदन के टुकड़े हवाओं में परवाज करने लगे। कहा सलाम वालेक,